एक छोटा सा बेबी बंदर अपने मालिक का ट्रैक्टर चलाने की कोशिश करता है। अचानक ट्रैक्टर की कल्टी टूट जाती है और खेत में नुकसान हो जाता है। गुस्से में मालिक उसे डांट देता है। बेबी बंदर की आंखों में आंसू आ जाते हैं। फिर वही बेबी बंदर चुपचाप मजदूरी करने लगता है ताकि नुकसान पूरा कर सके। मासूम मेहनत देखकर मालिक का दिल पिघल जाता है। यह कहानी है गलती, मेहनत और इंसानियत की। Monkey Broken Heart Tractor। एक छोटा सा बेबी बंदर अपने मालिक का ट्रैक्टर चलाने की कोशिश करता है। अचानक ट्रैक्टर की कल्टी टूट जाती है और खेत में नुकसान हो जाता है। गुस्से में मालिक उसे डांट देता है। बेबी बंदर की आंखों में आंसू आ जाते हैं। फिर वही बेबी बंदर चुपचाप मजदूरी करने लगता है ताकि नुकसान पूरा कर सके। मासूम मेहनत देखकर मालिक का दिल पिघल जाता है। यह कहानी है गलती, मेहनत और इंसानियत की। Monkey Broken Heart Tractor।